एक जंगल में बंटी नाम का बंदर रहता था जो दिखने में इंसान जैसा लगता था। उसकी चाल, पहनावा और बोलने का तरीका भी इंसानों जैसा था। एक दिन वह शहर गया और वहाँ एक साइबर कैफे में कंप्यूटर देखा। उसे तकनीक में बहुत रुचि थी। कुछ ही दिनों में उसने खुद टाइपिंग और इंटरनेट चलाना सीख लिया। अब बंटी ने जंगल की जिंदगी नाम से एक ब्लॉग शुरू किया जिसमें वह जंगल की कहानियां, जानवरों की समस्याएं और पर्यावरण पर लेख लिखने लगा। लोग उसके ब्लॉग को खूब पसंद करने लगे। बंटी अब जंगल का फेमस ब्लॉगर बन गया। वह सबको सिखाने लगा कि जानकारी और तकनीक सबके लिए है, चाहे इंसान हो या इंसान जैसा बंदर।